Hello guys, welcome to my blog. Guys, introduce my pet today. This is Jack. इसका उम्र हो रहा होगा 3 साल गाइस. इसे मैं खरीदा था 18,000 में. इसका ब्रीड है लैब्राडोर. गाइस अब बढ़ते हैं दूसरे पेट की ओर. गाइस दिस इज जेरी. इट्स 4 years old. दिस इज अ स्ट्रीट डॉग. इसे मैं रोड पे से पाला था गाइस. बहुत ही अच्छा डॉग है गाइस. दिस इज टर्टल. 1 मेल 1 फीमेल. गाइस 1 साल पहले इन लोग को लाए थे. इन लोग का उम्र 1 साल से प्लस हो गया हुआ गाइस. और लास्ट जो बाकी है पेट वो है पैरोट. चलिए उसके गाइस यह पैरोट है. ये पैरोट मेरा नहीं है, हम नहीं खरीदे थे गाइस. मेरा दोस्त दे दिया था जब इसका बुरा कंडीशन हो गया था गाइस. तो गाइस यहीं पे ब्लॉग एंड करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा पार्ट 2 के लिए. वीडियो में 100 लाइक आ जाएगा तो गाइस पार्ट 2 आ जाएगा.